हेलो फ्रेंड्स, रेवा मशरूम फार्म में आप लोगों का स्वागत है। और जैसे कि मैंने बताया था कि मैंने ट्रायल पे रखा था अपना ह्यूमिडिफायर जो मैंने बनाया है। तो ये देख सकते हैं कि आप वर्क कर रहा है, ये ह्यूमिडिटी क्रिएट कर रहा है और ये बिल्कुल ठंडी रहती है। ये हॉट नहीं रहती है, ये बिल्कुल ठंडी रहती है। और अब मैं इसके अंदर का फंक्शन आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ, ये मैंने एक पेंट बॉक्स लिया था। पेंट बॉक्स से मैंने इसको यहाँ पर 2 कट करे, यहाँ एक पाइप लगाया है और ये एक फ़ैन लगाया है। ये 60 या 70 रुपये का मुझे मिला था, तो ये भी बहुत रीज़नेबल है। और सेकेंडली मैं आपको इसके अंदर का दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं आप, इसके अंदर ये 3 डिस्क डली हैं। इसको मिस्ट मेकर डिस्क बोलते हैं। अल्ट्रासोनिक चिप रहती है ये। और ये मैंने 1800 रुपये की अमेज़ोन से मंगाई थी। तो आप अमेज़ोन में 3 हेड मिस्ट मेकर्स डालेंगे तो उसमें आपको मिल जाएगा ये। तो आप उससे परचेज़ कर सकते हैं। तो बस यही है, इसमें कुछ खास फंक्शन नहीं है। यही 2-3 फंक्शन है इसमें। एक ये लगाना है, दूसरा ये लगाना है। ये अडॉप्टर उसके साथ में आया था, तो ये अडॉप्टर भी आप लगा सकते हैं, जिससे कनेक्ट हो जाएगा तीनों हेड और ये ह्यूमिडिटी बनाना चालू कर देगा। और ये मैंने एक बोर्ड लगा दिया, उससे कनेक्ट कर दिया है बस। और ये इसका भी अडॉप्टर साथ में था, तो अडॉप्टर लगा के मैंने इसको भी बना दिया है। तो बने रहिए रेवा मशरूम फार्म के साथ, ऐसी ही जानकारियाँ आपको मिलती रहेंगी। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन को ज़रूर दबाएँ। बाय फ्रेंड्स।